क्या आपकी भी सांस सोते समय रुक रुक कर आती है? अगर आपके खर्राटे तेज हैं या रात को सोते समय सांस रुक रुक कर आती है, दिन भर थकावट रहती है और इरिटेबिलिटी रहती है, सुबह सिर दर्द रहता है, तो यह सिर्फ स्नोरिंग नहीं, यह सिर्फ खर्राटे नहीं, यह स्लीप एपनिया का रेड फ्लैग साइन हो सकता है। सबसे डेंजरस बात, ज्यादातर पेशेंट्स को यह नहीं पता होता कि उनकी सांस रुक रुक कर आ रही है। इसे बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिए, तुरंत ही इसका इलाज कराइए। नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कीजिए।